बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब खैरियत के साथ होंगे, मज़े में होंगे, अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे होंगे। तो आफ्टर अ लॉन्ग टाइम मेरी जो कंटेंट है वो इंशाल्लाह अब डेली रूटीन पे आएगा। तो आज तो फ़िलहाल मैं आपको अपनी जो सेटअप है उसका जो विज़िट है वो करवाने जा रहा हूँ। इस वक्त मैं अपने सेटअप पर आया हूँ, अपने खेतों में, अपने डेरे में, जिधर हमने जो गोट्स हैं, बकरियाँ जो हैं, वो हम फार्मिंग कर रहे हैं तकरीबन 4 साल से। तो ये सारी रेवर की बकरियां हैं, फ्री रेंज इनको हमने किया हुआ है। तो अभी तो